आपको मैडम सिखाए हैं हम कि पॉटी बाहर करना है, अंदर नहीं करना है, क्यों नहीं हुआ? हाँ, समझ नहीं आता है आपको? बाहर करने बोले हैं ना। इधर देखिए, इधर बाहर करने बोले हैं ना। बाहर क्यों नहीं होता? नहीं बनता प्रेशर बाहर में? कैसे? अंदर क्यों हुआ पॉटी? अभी अंदर करके पॉटी आए हो आप, चुपचाप बैठ गए हो आके। हैं? पढ़े? बाहर पॉटी होगा, समझ में आया? अंदर पॉटी नहीं होगा। अंदर कर दिया आप हॉल में, वहाँ बैठने का जगह है, वहाँ पॉटी करने का जगह है। कैसे? क्या बोल रहे हैं हम? सो रहे हो? उठो। क्या बोल रहे हैं हम? पॉटी करने का जगह है वो। बाहर में लेके जाते हैं ना आपको। सुबह सुबह आप भौंकिए हमें, हम बोलिए हमें, हम लेकर जाएंगे।